एक दिन गोरी कौवी जल्दी जल्दी टुनटुनी चिड़िया के पास आती है और उससे कहती है, टुनटुनी बहन, प्लीज प्लीज मेरी दोस्त बन जाओ। मैं आपसे कोई भी गलत चीज नहीं करूंगी आपके साथ। प्लीज प्लीज टुनटुनी बहन, मेरी दोस्त बन जाओ। नहीं नहीं गोरी, तुम दोस्ती करने के लायक नहीं हो गोरी। तुमने मुझे हजारों बार धोखा दिया होगा, इसलिए तुम कुछ भी कर लो, मैं तुमसे दोस्ती नहीं करने वाली, समझी? चुपचाप यहाँ से चली जाओ। टुनटुनी, तुम देखना, मैं तुम्हें अपना दोस्त बना ही लूंगी, क्योंकि मैं बहुत चालाक हूँ टुनटुनी। तुम्हें मैं मना के अपना दोस्त बना लूंगी। इतना कह के गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। हाँ, ये आइडिया ठीक है। मैं इस पेपर से काम ले जाती हूँ और टुनटुनी को दूंगी। टुनटुनी मुझ पे विश्वास करके मेरा दोस्त बन जाएगी। ये आइडिया ठीक है। मैं टुनटुनी के लिए आम भी ले जाती हूँ। इतना कह के गोरी कौवी वो आम लेकर टुनटुनी चिड़िया के पास जाती है। ये लो टुनटुनी बहन, मैंने आपके लिए ये मीठा आम लाया है। देखो टुनटुनी बहन, मैं आपसे कितना प्यार करती हूँ, लेकिन आप फिर भी मेरा दोस्त नहीं बनना चाहती हो। अरे नौटंकीबाज गोरी कौवी, मुझे अच्छे से पता है कि तू 2 दिन ऐसे ही खिलाएगी, उसके बाद सारे काम मेरे से ही करवाएगी और उसके बाद धोखा भी दे देगी। मैं तेरा दोस्त कभी नहीं बनूंगी, कभी नहीं। इतना कह के बहुत ही गुस्से में टुनटुनी चिड़िया वहाँ से चली जाती है। नीलो चिड़िया गोरी कौवी के पास फल देखकर वो तेजी से वहाँ पर जाती है और लालच के कारण बोलती है, अरे गोरी बहन, कोई आपका दोस्त बने या ना बने, लेकिन मैं आपका दोस्त बनने के लिए तैयार हूँ गोरी बहन। ठीक है, मैं आपका दोस्त बन जाऊंगी। क्या सच में नीलो बहन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस जंगल में मेरा कोई दोस्त नहीं बन रहा था, आप बन गई, ये तो बहुत अच्छी बात है नीलो बहन। ये लो, ये आम का फल खाओ। नीलो चिड़िया वो आम का फल मजे मजे से खाने लगती है। दिन के बाद से गोरी कौवी और नीलो चिड़िया बहुत अच्छे खासे दोस्त बन गए थे। एक दिन टुनटुनी चिड़िया नीलो चिड़िया के पास आती है। अरे नीलो बहन, आप ये क्या कहे जा रही हैं? उस गोरी कौवी से आपने दोस्ती क्यों किया नीलो बहन? आपको तो पता ही है कि वो गोरी कौवी सभी पक्षियों को धोखा देती है। वो आपको भी किसी न किसी चीज में धोखा दे ही देगी। उसके साथ मत रहिए नीलो बहन, मत रहिए। हाँ चिड़िया, पता ही था मुझे कि तू मेरी और गोरी की दोस्ती देख के जरूर जलेगी और मेरे से बोलने आएगी। तो सुन ले, मेरी दोस्त गोरी बहुत अच्छी है और वो मेरे साथ कभी धोखा नहीं करेगी। तू चुपचाप अपने घर चली जा। अरे नीलो बहन, ये आपने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया नीलो बहन। देखना कैसे वो गोरी कौवी की बच्ची एक ना एक दिन आपको जरूर धोखा देगी नीलो बहन, जरूर देगी वो धोखा। इतना कह के टुनटुनी चिड़िया वहाँ से अपने घर को लौट जाती है। कई महीने ऐसे ही गुजर जाते हैं और तो और ठंड का मौसम भी आ गया था। अरे नीलो बहन, देख रही हो, अब जहाँ तहाँ बर्फ गिरने स्टार्ट हो गए हैं नीलो बहन। अब हम लोगों को कुछ करना होगा। मेरा सिर दर्द कर रहा है, प्लीज तुम लकड़ियाँ लाके घर बना दो नीलो बहन। तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकती? अरे गोरी बहन, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मैं तो तुम्हारे लिए जान भी दे सकती हूँ। मैं अभी जाती हूँ और जंगल से लकड़ियाँ लाके आपके लिए घर बनाती हूँ गोरी बहन। इतना कह के नीलो चिड़िया जंगल से लकड़ियाँ लाती है और बहुत देर मेहनत करने के बाद लकड़ियों का पक्का घर नीलो चिड़िया बना लेती है और गोरी कौवी उसमें नीलो चिड़िया का कोई सहायता नहीं करती। दूसरे जंगल में सुंदरी कौवी रहा करती थी। सुंदरी कौवी बहुत आलसी थी और वो गोरी कौवी की दोस्त भी थी। अरे बाप रे, ठंड का मौसम आ गया है। अब मुझे अपने सहेली गोरी कौवी के पास जाना होगा, नहीं तो मैं तो ठंड में ऐसे ही ठिठुर के मर जाऊंगी। मेरी सहेली गोरी मुझे अपने घर में पक्का रख लेगी, पक्का। गोरी कौवी की सहेली गोरी कौवी के पास चली जाती है। अरे गोरी बहन, देखो ना, वो क्या है ना, मेरा घर टूट गया है और मैं तुम्हारी अच्छी सहेली भी हूँ, इसीलिए मैं तुम्हारे घर में रहने के लिए चली आई। वैसे ये घर बहुत अच्छा है, तुमने बनाया है। अरे नाना सुंदरी सहेली, वो मैंने तो मोटी नीलो से ये घर बनवा लिया है। अब तुम आ गई हो तो उसका कौन जरूरत है मेरे पास? वो चली जाएगी, उसको जहाँ जाना होगा वो जाएगी। हम लोग अब साथ मिलकर इसी घर में रहेंगे। तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो। आज से तुम जितना दिन मन करे उतना दिन मेरे साथ ही रहो। शाम को नीलो चिड़िया जंगल से घूम के घर में सोने के लिए आती है।
देखती है कि आज गोरी कवि ने दरवाजा बंद करके रखा है। वो गोरी कवि को आवाज देती है, गोरी बहन दरवाजा खोलो। गोरी बहन, बाहर ठंड है बाहर। गोरी बहन दरवाजा खोलो, मुझे अंदर तो आने दो। अरे ओए मोटी नीलो, चली जा यहाँ से। अब मेरी पुरानी दोस्त सुंदरी आ गई है, अब से मैं उसी के साथ रहूंगी। तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है मुझे, चली जा यहाँ से। ये सुनकर रोते रोते बेचारी नीलो चिड़िया टुनटुनी चिड़िया के पास जाती है और सारी बात बताती है। अरे नीलो बहन, अच्छा किया जो आप मेरे घर पे आ गई। नीलो बहन, मैंने आपको कितने बार समझाया था कि उस गोरी कवि से दोस्ती नहीं कीजिए, लेकिन आप मेरी कहाँ मान रही थी। दिया ना तुमको वो धोखा, दिया ना नीलो बहन, पता था मुझे। नीलो चिड़िया बेचारी टुनटुनी चिड़िया के सामने बहुत शर्मिंदा होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। आपका धन्यवाद।